तुझे एक अपडेट देना चाहती हूँ कि 25 तारीख की कल 25 अगस्त तां भी छुट्टी की कल 26 तारीख को भी आज छुट्टी दी हुई मतलब पिछले तो ऑर्डर आया छुट्टी दी कि मुझे पता मैं गलाना चाहती मुझे बरसात के दिन चले गए मुझे अज पता न्यू अपडेट मिलती रहनी है रोज़ दियाँ तो उनने अज बड़ी ज़्यादा फ्लड वगैरह आई थी गगरेट वगैरह बिलासपुर वगैरह बड़ी लैंडस्लाइड्स हो गई तो मैं गलाना चाहती हूँ घरे रहनो कुती मत जानो तो सोचो होना कि ब्लॉग वगैरह नहीं पा दे अजकल तो थोड़ा नैटवर्क इशू भी आ तो थोड़ी मेरी कंडीशन भी ठीक नहीं कने इस कारण मैं ब्लॉग वगैरह नहीं पा दी तो मैं सोच रहा कि गायब हुई हुई तो मुझे फुल सपोर्ट कर रहा था मैं तुझे नहीं गलाना चाहूँ हुआ जितना हो सकता कभी खुद ही घूमने नहीं जाओ क्योंकि जगह जगह लैंडस्लाइड्स हो रही है रास्ते बड़े खराब है कने फ्लड्स वगैरह बड़ा पर ज़्यादा भी बड़ा पर लिया 2025 से ऐसा था एक बड़ा खतरनाक क्या पता कल तक क्या चलना तो मैं तुझे गलाती कि सेफ कन करे रहना तो मिलते हैं न्यू अपडेट ठीक है बाय।